وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وكذلك يقول صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حاضرین جمع اور خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 اور 184، 180 پر 3 اور 180 پر 4 پڑھی، اور حدیث بھی پڑھ کر سنائی جو بخاری اور مسلم کی ہے. آیت کے اندر اللہ کیا ارشاد فرماتے ہیں: مسلمانوں، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے. روزے فرض کرنے کا مقصد لعلکم تتقون، تمہارے اندر تقوی پیدا کرنا ہے. ایام معدودات، یہ روزے چند دنوں کے ہیں، یہ ایک مہینے کے پورے سال کے نہیں. ایام فمن تطوع خیرا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. جو آدمی کے بیمار ہو، سفر پر ہو، روزہ رکھنا مشکل ہو، وقتی طور پر روزہ چھوڑ کے بعد میں روزہ رکھ لے گا، بیمار ہے اچھا ہو گیا تب رکھ لے گا، مجبور عورت ہے حیض کے دنوں میں چھوڑ دے گی بعد میں رکھ لے گی، ایسے اللہ نے کہا ہے. سفر ہے، سفر ختم ہونے کے بعد رمضان کے بعد ان روزوں کی قضا کرو. والے الذین یتیقونہ، بہت بوڑھے ہو گئے، رکھا نہیں جاتا، کیا کریں گے؟ فدیۃ طعام مسکین، ایک روزے کے بدلے ایک بھوکے کو کھانا کھلانا. بہت بوڑھے ہیں، رکھ نہیں سکتے، عورت ہو یا مرد ہو نہیں رکھ سکتے نا، ان کے لیے کہا ففدیۃ طعام مسکین، ایک مسکین کو کھانا کھلا. فمن تطوع خیرا فہو خیر له، اور اگر کوئی آدمی مشکل بھی برداشت کر کے کھانا بھی کھلاتا ہے، یا یہ کہ ایک مسکین کو نہیں دو مسکین کو کھانا کھلاتا ہے، فہو خیر له، یہ اس کے لیے بہتر ہے. من تصوم خیر لکم، روزہ رکھنا تمہارے لیے اچھا ہے. اگر تم کو معلوم ہو کہ روزے کی حکمت کیا ہے، ثواب کیا ہے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، روزہ رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: جو آدمی کے یقین کے ساتھ شریعت کا حکم سمجھ کے ثواب حاصل کرنے کی نیت سے روزہ رکھے گا، کیا ہوگا اس کا بدلہ؟ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، پورے ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے.
30 दिन के रोजे में एक साल के गुनाह माफ होते। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, जो आदमी के रात की नमाज का एहतिमाम करेगा वो भी किस लिए, कि अल्लाह के रसूल की एक सुन्नत है और सवाब मिलेगा। अल्लाह के रसूल हमेशा रात की नमाज पढ़ते थे, रमज़ान में आप पढ़ते थे और 3 दिन तो जमात के साथ पढ़ाए, ये यकीन करके सवाब, कितना सवाब है इस यकीन के साथ उसके भी गुनाह माफ़ हो जाते। वमन काम लैलतुल क़द्री, लैलतुल क़द्र शबे क़द्र 21, 23, 25, 27, 29 ये 5 रातें हैं, इसमें भी इबादत किया आदमी, रात भर जितना जाग सका जागा, इबादत किया, उसके भी गुनाह माफ़ हो जाते हैं। कितनी अल्लाह की मेहरबानी है कि अल्लाह ताला बंदों को देना चाहता लेकिन बंदे सुस्ती में, गफलत में, खेल कूद में, दूसरी बेकार मसरूफियात में वक्त गुजारते। एक मोमिन का एक एक वक्त भी बड़ा कीमती होता है, बहुत कीमती होता है। इसलिए आदमी को चाहिए कि अपने फुर्सत के औकात को बेकार कामों में ना लगाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, निअमतानी मगबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन्नास, अल्लाह ने इंसान को 2 बड़ी नेमत दी है लेकिन लोग उसकी कदर नहीं करते। क्या 2 नेमत हैं? अस्सिहा, तंदुरुस्ती जी, अल्लाह की बड़ी नेमत तंदुरुस्ती, बहुत बड़ी नेमत है, कदर नहीं करते। तंदुरुस्ती के दिनों में इबादत कर लो, अल्लाह को राज़ी कर लो, खड़े हो सकते और जो है रोज़ा रख सकते, नफिल रोज़ा भी, क्या क्या कर सकते, तंदुरुस्त हैं। बूढ़े हो गए, खड़ा नहीं जाता, अस्पताल में दाखिल है, नमाज भी वक्त पर नहीं पढ़ सकते, कुछ नहीं कर सकते, बीमार हो गए तो तब कदर मालूम होती है, मैं जब तंदुरुस्त होता कितनी इबादत करता था। अगर कोई आदमी तंदुरुस्ती के ज़माने में अल्लाह की इबादत करता था, बीमार पड़ गया, तो अल्लाह कहते हैं मेरा बंदा जब तंदुरुस्त था मेरे इबादत करता था ना, अब बीमार पड़ गया है, अब नहीं कर सकता, लेकिन उसका सवाब अब भी लिखो, नमाज नहीं पढ़ा तो भी खड़े होकर कहा के सब लिखो उसका सवाब, ये फ़ायदा होता है। इसलिए तंदुरुस्ती को गनीमत जानो। वल फराग, खाली औकात, जब भी फुर्सत मिली सुभान अल्लाह पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े, कुरान पढ़े, अल्लाह को याद किए, तौबा इस्तिफार किए, कदर नहीं करते। मरते वक्त कलिमा पढ़ना चाहते होता नहीं, तो देखिए कितनी बड़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बातें बताई हैं। लिहाजा रमज़ान की कदर करना चाहिए। मैं कहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 11 महीने खाने पीने के लिए बन रखे हैं, 3 वक्त खाओ परवाह नहीं, लेकिन रमज़ान भूखे रहने का महीना है, 11 महीना खाने पीने का है, 1 महीना भूखे प्यासे रहने का है, 3 वक्त नहीं खा सकते, 2 वक्त खाना, और कब खाना, सवेरे उठ के खाना, सुबह सादिक से पहले खा लेना, आज के हिसाब से देखें 5:10 को ख़त्म कर लेना, 5:05 को ख़त्म कर लेना, उतने सवेरे उठकर खाना, फिर कब खाना दोबारा, 6:18, 6:19 पर खाना, तब तक कुछ भी खाना पीना नहीं, भूखे रहने के दिन है ये, 11 महीने खाए पिए, 3 वक्त खाए, कोई पाबंदी नहीं थी, लेकिन अब तुमको चाहिए, रमज़ान आ गया, रोज़े रखें तो भूखे रहो, और ये भूखे रहना तुम्हारी सेहत के लिए, तंदुरुस्ती के लिए बहुत मुफीद है। इसीलिए लोग कहते थे सोमो तसिहो, सेहत चाहिए, तंदुरुस्ती चाहिए, रोज़ा रखो। रोज़ा रखने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। नबी करीम ने यह भी फरमाया, नौजवानों तुमको शादी के लिए इंतज़ाम है, ख्वाहिश है, शादी कर लो। नहीं, इंतज़ाम नहीं है, कुछ भी महर वाले के लिए पैसा नहीं है, रोज़ा रखो जी, रोज़ा रखो। रोज़ा रखने से
तुम्हारी निगाहें निकाह करने से निगाहें नीची हो जाएंगी, शर्मगाह की हिफाजत हो जाएगी। रोज़ा रखने से नहीं है, शादी नहीं कर सके तो रोज़ा रखो, कंट्रोल हो जाएगा। ये भी अल्लाह के रसूल ने फरमाया है। रोज़े में कितने फ़ायदे हैं? बहुत फ़ायदे हैं। तो लिहाजा अल्लाह ने कहा कि साहब ये रमज़ान के रोज़े रखो। क्या चीज़ें रमज़ान में? पहले तो ये है असोमो यौम यसोमुन्नास, चांद देख कर रोज़ा रखना है। चांद देखें, कहीं से खबर आए, ऐलान हो गया कि रमज़ान का चांद नज़र आ गया, जैसे पीर की शाम को नज़र आ गया वहीं से हो गया। अब क्या करना है? एक तो रमज़ान का चांद देखो, हर महीने का चांद देखो, दुआ पढ़ना है जी। क्या दुआ पढ़ना है? चांद देखे या मालूम हुआ चांद नज़र आ गया, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमनी वल ईमान या बिल युमनी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम रब्बी व रब्बुकल्ला हिलालु खैरिन व बरका। 12 चांद देखते साल में 12 मरतबे दुआ पढ़ना। पढ़ते नहीं लोग, क्या क्या सीखते हैं? जिंदगी में बरकत नहीं है, सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है, दीन पर अमल करने की ख्वाहिश नहीं है। क्यों? इसलिए कि दीन की बातों पर अमल करने की ख्वाहिश कब पैदा होती? छोटी छोटी सुन्नतों पर अमल करने तो करे तो दीन की ख्वाहिश पैदा होती। अल्लाह चांद नज़र आया, अल्लाह इस चांद को हमारे लिए खैर और बरकत का चांद बना और साहब सलामती का चांद बना। चांद तेरा भी अल्लाह, तेरा भी रब अल्लाह, मेरा भी रब अल्लाह, ऐसे दुआ करो। हिलाल व खैरिन व बरका, अल्हम्दुलिल्लाह इस चांद इस पूरा महीना हमारे लिए खैर व बरकत का महीना है। पहला काम चांद देखते ही करें। दूसरा काम नियत करना है रोज़े की। हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला सियामा लिमन लम युबय्यित, उस आदमी का रोज़ा अल्लाह कबूल नहीं करता जो नियत नहीं किया। नफिल रोज़े के वास्ते रात में नियत नहीं, सवेरे 6 बजे 7 बजे 8 बजे तक क्या भी खाए नहीं, क्या भी है भी नहीं, तब नियत कर लिए नफिल रोज़े को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवेरे घर में आकर पूछते हैं फजर की नमाज के बाद खाने कुछ है? आपकी बीवियाँ के कुछ भी नहीं है, इधर लसाइम, अच्छा मैं आज रोज़ा रख लेता हूँ। कब रोज़ा रखते हैं? नियत करते हैं सुबह की नमाज के 1-2 घंटे बाद। लेकिन फ़र्ज रोज़ा जो है उसकी नियत रात में करना। नियत जबान से नहीं करते, दिल में सोचते कल रोज़ा रखना है, अब रोज़ा रखना है। कब तक कर सकते नियत? मगरिब की नमाज से लेके समझो के साथ खाना खाते नसारी का तब तक, खाली सोच लेना है। सोचे नहीं, सो गए, देर से उठे तब तक टाइम तुम्हारा गया, नियत नहीं किए। नियत करना चाहिए था ना। फिर भी अगर किसी के दिल में इरादा था कि साहब रोज़ा रखना है, वही नियत है। अब ऐसा आदमी जो कि सहरी नहीं खाया, ये ना समझा रहे मैं सहरी खाया नहीं ना मैं रोज़ा नहीं रखता, ऐसा नहीं है। सहरी खाए तो भी रोज़ा रखना है, सहरी नहीं खाए तो भी रोज़ा रखना है। दो काम हुए। तीसरा काम तरावीह, रात में जो नमाज पढ़ी जाती है 8 रकात नमाज, 3 रकात वितर, इसका सवाब कितना है? पूरे 1 साल के गुनाह माफ होते। लोग क्या बोलेंगे मैं नमाज नहीं पढ़ा तो आके नमाज पढ़ता, ईमान और सवाब। तुमको यकीन भी नहीं कि अल्लाह के रसूल बोले इसलिए नमाज पढ़ना है, लोगों को देखकर पढ़े, ऐसा सवाब नहीं मिलेगा। नियत को खालिस करेंगे हर काम का सवाब मिलेगा, हर काम का सवाब मिलेगा। मैं तो हमेशा कहता हूँ एक मुसलमान अगर 1 गिलास पानी पीता है 5 सवाब मिलते। सुन्नत पर अमल किया, कैसे? 1 गिलास पानी लिया जी, उसके बाद बिस्मिल्लाह बोल के पिया 1, फिर उसका 3 सांस में पिया
और सीधे हाथ से पिया और एक सवाब मिला, पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह और एक सवाब मिला, बैठ कर पिया पांच सवाब मिले। कितना आसान है सवाब देने वाला अल्लाह, कितना सवाब देगा मालूम नहीं, बेहिसाब सवाब देगा अल्लाह ताला। तो लिहाजा सहरी ये नियत करे नमाज की और तरावी पढ़े, तीन काम हुए। चौथा काम सहरी खाना जरूरी है क्या? सुन्नत है जी, नहीं खाते भी रोजा होता। अल्लाह के रसूल क्या फरमाते हैं? तसहर हो फैन फिसहूरी बराका, सहरी खाओ जी, सहरी खाने में बरकत है। हम लोग आम दिनों में सुबह 8 बजे नाश्ता करते हैं, 1:30 बजा 2 बजा कपकपी शुरू होती, भूख शुरू होती, हमारा रूटीन है ना। रमजान में देखो कितने बजे खाए, सुबह 5 बजे खाए जी, 6:30 तक क्या भी भूख लगती नहीं। कितनी बरकत है, सहरी के खाने में बरकत है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सहरी खाना चाहिए, सुन्नत है। अब उसके अंदर कोई आदमी जरा देर से उठा, अभी 5 मिनट है, कोई बात नहीं सहरी जल्दी खा लो, अरे 5-10 ना खा रहे अजान हो रहे, खा लो पी लो, 1-2 मिनट से क्या भी फर्क पड़ता नहीं, उतनी इजाजत है। सहरी कब खाना? आखिरी वक्त में खाना, रात के 2 बजे खा लिया, 1 बजे खा लिया, सहरी है वो, लेकिन उतना सवाब मिलेगा नहीं, बरकत नहीं मिलेगी। इसलिए कि जब आखिरी वक्त रहता है रात का, फरिश्ते अल्लाह ताला जमीन दुनिया में आसमान पर आता है, बोलता है कोई ज़रूरतमंद, पूछो मांगो तुम्हारी ज़रूरत, अल्लाह मुझे काम नहीं मिला, अल्लाह खाने पीने तकलीफ है, अल्लाह में गुनाह किया, अल्लाह माफ़ कर दे, अल्लाह ताला दावत देता है, आपको बुलाता है, मांगो मैं देता हूँ। अल्लाह अकबर, जब सुबह सादिक हो गई ना, वो दरवाज़ा बंद हो जाता। उस वक्त जब सहरी उठते हैं, दुआ करो अल्लाह से, 2-3 मिनट खाते दुआ करो सहरी में, कितना सवाब है जी, कितनी बरकत है माशाल्लाह। ख्याल करते हैं सहरी खाना सुन्नत है। अब यहाँ कुछ लोग हैं जिनको रोज़ा रखना हराम है, रोज़ा रखना फ़र्ज है, लेकिन रोज़ा रखना हराम भी है। किसको हराम है? औरतों को। जब माहवारी के दिन होते हैं, औरत रोज़ा नहीं रख सकती। सहरी खाई 8 बजे से शुरू हो गया है, इस रोज़ा फ़ौरन तोड़ देना। रोज़ा रखी है 6:18 को अजान है, 6:15 को उसे हैज आ गया, थोड़ी 7-8 मिनट का फर्क पड़ गया, लेकिन तब का तब तोड़ देना। ये नहीं समझना अरे 8 मिनट है ना परवाह नहीं मैं ऐसे ही रख लूँगी, नहीं रख सकते। हैज की हालत में कोई भी औरत रोज़ा नहीं रख सकती। उसी तरह दूसरी बात यह है, हैज आ रहा है, अब हमको तो 5-10 तक सहरी खा सकते ना, ये औरत रात के 4 बजे पाक हो गई तो क्या करेगी? फौरन सहरी खा लेगी, नमाज बाद में भी, ये नहाने का बाद में भी नहा सकती फौरन। उसी तरह मियाँ बीवी हैं, सोबत किए हैं, उनके लिए भी इजाज़त है, देर से उठे 4:45 बजे उठे, नहा कर सहरी करें, टाइम चला जाएगा, नापाकी के हालत में सहरी खा लो। हैज़ वाली औरत भी जिनका हैज पाक हो गया है वो भी, और उसी तरह जो मियाँ बीवी सोबत के हैं वो भी सहरी खा लो, बाद में नहा के नमाज पढ़ो, ये सहूलतें हैं। उसी तरह जिस औरत को बच्चा है उसके लिए भी छूट है, जो औरत के हामिला है, पेट में बच्चा है, कमजोरी है, रखना मुश्किल है, कहा कि सब अब रोज़ा छोड़ो, बच्चे को दूध पिलाने के बाद बच्चा ज़रा बड़ा हो गया, लिख कर रख लो 10 रोज़े छोड़िए, 20 रोज़े छोड़िए, बाद में 1 साल 2 साल के बाद उसे रखो। उसी तरह जो औरत के बच्चे को दूध पिलाती है उसको भी तकलीफ होती है, उसके लिए भी टेम्पररी माफ़ है, लेकिन बाद में रख लेना, है ना।
नमाज पढ़ेगी दूध पिलाने वाली औरत सब, है ना, हामिल औरत भी नमाज पढ़ेगी। रोज़ा नहीं रखना, रोज़ा रखना की इजाज़त है, रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, लेकिन बाद में रखना। हैज वाली औरत के लिए रोज़ा भी नहीं, नमाज भी नहीं है। ये सारी बातें सहर के ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताई हैं। इन सारी चीज़ों का हम ख्याल करें। रमज़ान का महीना ट्रेनिंग के लिए आता है। मैंने कहा 11 महीने खाने पीने का है, एक महीना भूखे प्यासे रहने का है, कम से कम खाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कितना खाते थे सहरी? 10 मिनट में खा लेते थे। एक जन अल्लाह के रसूल नमाज पढ़ाई थी सहाबा को, तीसरी रात थी, पढ़ाए पढ़ाए लंबी नमाज पढ़ाए, तरावी की नमाज आखिरी वक्त में पढ़ाए। तरावी की नमाज शुरू में भी पढ़ सकते हैं, रात के 12-1 बजे भी पढ़ सकते हैं, रात के 3-4 बजे भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद 10 मिनट में सहरी खा लिए। शुरू रात में लोगों को आसानी है, इसलिए उसको तरावी बोलते हैं। सोकर उठकर पढ़े तो उसको तहज्जुद बोलते हैं। तरावी भी एक ही नमाज, तहज्जुद भी एक ही नमाज। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में कैसी नमाज पढ़ते थे, कितनी पढ़ते थे? हजरत आयशा ने कहा, अल्लाह के रसूल रमज़ान में भी गैर रमज़ान में भी 11 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़े, 8 रकात तहज्जुद तरावी, 3 रकात वितर। तो इस तरह नमाज देखो, शुरू में भी पढ़ सकते हैं, दरमियान में भी पढ़ सकते हैं, आखिरी रात में भी पढ़ सकते हैं। हर कोई आदमी हम में से नहीं पढ़ना चाहते तरावी, 9:30 बजे जमात सकते मसलन, नहीं जी मैं रात के 3 बजे पढ़ूंगा, जायज़ है। तरावी की जमात फ़र्ज नहीं है, फ़र्ज नहीं है, लेकिन 3 रात अल्लाह के रसूल जमात से पढ़ाए हैं, पढ़ सकते हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला के ज़माने में छोटी मस्जिद अल्लाह के रसूल की, 5 आदमी वहाँ, 10 आदमी वहाँ, 15 आदमी, किसे किसे कुरान याद है वो अपने साथियों को लेकर नमाज पढ़ते थे। हज़रत उमर बोले, कितनी जमात एक ही मस्जिद में? एक काम करेंगे, एक इमाम को मुकर्रर कर देंगे, सब लोग उनके पीछे पढ़ना। हज़रत उबय इब्न काफ़ को बोले, तुम तरावी की नमाज़ पढ़ाओ जी। तरावी की नमाज़ पढ़ाए, पूरे लोग, छोटी छोटी जमात ख़त्म, एक बड़ी जमात हो गई। 2-3 दिन के बाद हज़रत उमर बोले, क्या अच्छा है जी, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम है जी। बोले, औरतों को क्या करना? उस ज़माने में मस्जिद नबी उतनी जगह नहीं, औरतों को बहुत ख्वाहिश रहती तरावी पढ़ने की, तरावी पढ़ने की ख्वाहिश उनको भी रहती है। तमी में दारी एक साहब थे, उनको बोले, तुम वो घर के अंदर औरतों को नमाज पढ़ा। तो मस्जिद नबी में मर्दों की नमाज और घर के अंदर फलां औरतों की नमाज होती थी। हजरत उमर पढ़े क्या? हजरत उमर नहीं पढ़े, बोलते थे, अब ये शुरू रात में पढ़ते ठीक है, मैं आखिरी रात में पढ़ूंगा। आखिरी रात में पढ़ना वो ज़्यादा अफजल है, ऐसे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला बोलते थे। तो इस तरह आदमी तरावी पढ़ेगी, शुरू में थके हुए तबीयत मत पढ़ो, 12 बजे उठकर पढ़ो, 2 बजे उठकर पढ़ो। कितना पढ़ना? 8 से ज़्यादा अल्लाह के रसूल नहीं पढ़े, 2 पढ़ लो, 4 पढ़ लो, 6 पढ़ लो, 8 पढ़ लो, कोई बात नहीं, लेकिन 3 रात भी अल्लाह के रसूल 8 रकात पढ़ाए, इसलिए 8 रकात पढ़ते हैं। अगर कोई 6 भी पढ़ा वो भी नमाज है, वो भी तहज्जुद है, वो भी तरावी है रमज़ान में, कितनी फजीलत है। तो एक महीना तो ये हुआ रमज़ान का महीना ज़रा भूखे प्यासे रहने का। दूसरा 11 महीने अल्लाह ने दुनिया कमाने के लिए रखा है और एक महीना आखिरत कमाने के लिए रखा है। बहुत वक्त व्यापार में लगाते हैं, बहुत वक्त व्यापार में, हाँ जी इजाज़त है ना, व्यापार करो, अल्लाह के रसूल भी कारोबार किए हैं, जायज़ है, लेकिन रमज़ान में अब आखिरत का व्यापार करो। दुनिया कमाए 11 महीने, अब ये महीना आखिरत कमाने का है, तो आखिरत कमाना चाहिए। टाइम से दुकान 8 बजे खोलते थे, रमज़ान आया 10 बजे दुकान खोलेंगे, थोड़ा आराम भी कर लिए, सब कुछ कर लिए, नमाज पढ़ लिए, जिक्र अज़कार कर लिए, कुरान भी पढ़ लिए, 10 बजे
फिर उसके बाद जब चाहे दुकान खोले, जब चाहे बंद कर दिए। आखिरत कमाने का महीना है रमजान का, तो ये भी हमको सोचना चाहिए। कारोबार आपको कुछ भी नहीं, अच्छा है, कोई बात नहीं, वहाँ भी दुकान में बैठे हैं तो कुरान पढ़ते रहिए, अल्लाह को याद करते रहिए। ये पूरा महीना फरिश्तों का महीना है और हमारा महीना है नेकी कमाने का। फरिश्ते आकर क्या क्या दुआ देते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रमज़ान का महीना जब शुरू होता है तो अल्लाह ताला क्या करते हैं, आसमान से दो फरिश्ते आपको बुलाते, या बागी अल खैर अकबिल, या बागी अल शर अक्सिर। रमज़ान आ गया, नेकी करना चाहते हैं, आगे बढ़ो आगे बढ़ो। रोज़ा भी रख रहे हैं, जिक्र भी कर रहे हैं, कुरान भी पढ़ रहे हैं, सदका खैरात कर रहे हैं, अल्लाह को याद करते हैं, तौबा करते हैं, नेकी के काम करो। एक ही महीना, फिर तुमको 11 महीने के बाद ये मौका मिलेगा। ऐ गुनहगार, खबरदार, आज से गुनाह करना छोड़ दे, हमेशा छोड़ देना है। लेकिन रमज़ान का महीना ट्रेनिंग का महीना है, एक महीने में आपको ट्रेनिंग मिली, 11 महीने आपको नेकी की तरफ ख्वाहिश रहती, इबादत करते रहते, हक अदा नहीं करे रमज़ान का, खाली भूखे प्यासे रहे, वो ट्रेनिंग क्या भी काम नहीं देती। इसीलिए हम देखते हैं बहुत सारे लोग रमज़ान के नमाजी रहते हैं, रमज़ानी मुसलमान, रमज़ानी मुसलमान, रमज़ान हाँ साहब आए, इफ्तार करे, तरावी पढ़े, क्या भी ये सब हो, दिल में इतनी नीयत नहीं थी, ख्वाहिश नहीं थी सवाब की, दूसरे दिन ही गायब जी। ईद पढ़े फिर उनको तलाश करना पड़ता, अरे कहाँ जी वो आदमी एक महीना नमाज पढ़े, नहीं वो ख़त्म हो गया उनका किस्सा, नऊज़ु बिल्ला। ये ट्रेनिंग का महीना है, इसमें जो आदमी का पूरे काम करेगा कितना सवाब उसको मिलेगा, बहुत सारा सवाब उसको मिलेगा। तो फरिश्ते आवाज़ देते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रमज़ान जब दाखिल होता है जन्नत के पूरे दरवाजे खोल देता अल्लाह ताला, एक दरवाज़ा भी बंद नहीं, जहन्नम के पूरे दरवाजे अल्लाह ताला बंद कर देता, कोई दरवाज़ा खुला नहीं, जन्नत का कोई दरवाज़ा बंद नहीं, जहन्नम का कोई दरवाज़ा खुला नहीं है। कितनी बड़ी है, वह सुफ़िदति शयातीन, शैतानों को बेड़ी पहना दी जाती है, शैतानों का पावर कम कर दिया जाता। रोज़ा है ना, अब कोई शैतान आकर तुम्हारे दिल में वो सोसा डालता है, अरे वो जा रही देखो कितनी अच्छी है, फौरन याद, अरे मैं रोज़ा हूँ, नऊज़ु बिल्ला, मेरा रोज़ा चला जाएगा ना, शैतान को अभी उतना पावर नहीं है। दूसरे दिनों में वो ख्याल भी आता नहीं, देखते रहते कोई भी हराम काम, देखते रहते टीवी, देखते रहते फलां, देखते रहते, लेकिन रमज़ान के दिनों में शैतान आपको भकाने का पावर खो देता, नहीं रहता पावर, खुद शैतान बन जाए वो क्या करेंगे, शैतान को तुम्हारे ऊपर क्या भी करने की जरूरत, तुम खुद शैतान बन जाते, ऐसा नहीं रहना चाहिए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जहन्नम के दरवाजे बंद, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते, और हर रात अल्लाह जहन्नम से बहुत से लोगों को आज़ाद करता, रमज़ान के महीने में बहुत से लोगों को अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ाद करता। तो हमको चाहिए कि जब सहरी को उठते हैं थोड़ा वक्त निकालो, 5 मिनट 10 मिनट दुआ करो अल्लाह से, खाते खाते दुआ करो, पीते पीते दुआ करो, कितनी बेहतरीन चीज़ है। हमारे लिए नेकी कमाने का महीना है ये, आखिरत का व्यापार करने का बेहतरीन महीना है ये। लेकिन होता ऐसा है कि आम तौर पर रमज़ान का महीना आता है, लोग जो है खाने पीने का इंतज़ाम पहले करते, साफ तेल लाना है, दाल लाना है, फुला लाना है, पूरा भर के रखते स्टोर रूम, पकाना है आज ये आइटम कल ये आइटम, खाने का महीना नहीं ना ये तो भूखे प्यासे रहने का महीना है ना। क्या तैयारी करना रमज़ान की, रमज़ान की तैयारी ये करना है, अल्लाह के रसूल शाबान में बहुत रोज़े रखते थे, बहुत रोज़े रखते थे, कितना महीना जी, रमज़ान आ रहा है, रमज़ान आ रहा है। बहुत सारे मुसलमान जिनका ईमान ताज़ा है, रमज़ान की खुशी पहले से शुरू हो जाती है उनको,
साहब रमजान आ रहा है, नेकी का महीना आ रहा है, वहीं से भी चार दिन बाकी है, दस दिन बाकी है, नेकी के काम शुरू कर देते हैं। लेकिन जो लोग के खाने पीने के आदि हैं, उनको रमजान एक बोझ मालूम होता, क्या भी रमजान आता, भूखे रहना, प्यासे रहना, कैसे हो सकता ये। नौज़ुबिल्लाह, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में एक आदमी रमज़ान में बद्दू रहते हैं, शराब पिया हुआ था, बहुत मारे, हज़रत उमर हमारे बच्चे रोज़े हैं और तू ऐसा करता है, छोटे बच्चों से भी रोज़ा रखवा सकते। साहब इकराम भी बच्चों से रोज़ा रखवाते थे, बच्चे ज़रा भूख प्यास से रोते, खिलौना देते खेलने के लिए, यहाँ तक के रोज़ा का वक्त हो जाता, रोज़ो करते, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करना बच्चों को, भूखे प्यासे रह के मर गए उसका बहुत बड़ा गुनाह होगा। इसीलिए बहुत सारे लोग माएँ क्या करते अपने बच्चों को, पाँव दिन का रोज़ा, आधे दिन का रोज़ा, ऐसा करके ट्रेनिंग देते, जायज़ है। नमाज भी ऐसा करते ना, सात महीने के हो गए बच्चे नमाज पढ़ाते, ट्रेनिंग की नमाज हो, दस साल के हो गए नमाज पढ़ना ज़रूरी है, मारकर पढ़ाएंगे, वैसे बड़े हो गए रोज़ा नहीं रखे तो फिर कुफ्र के करीब जिंदगी खो जाएंगे। तो लिहाजा रोज़ा इतनी बड़ी फजीलत की चीज़ है, रमज़ान का महीना जो हमारे यहाँ शुरू होने वाला है बहुत जल्द, अभी से हमको इसकी पूरी तैयारी करनी चाहिए, एक एक मिनट हमको चाहिए रमज़ान का अल्लाह की याद में, तौबा में, इस्तिग़फ़ार में करें। एक बात ख़ास यह है, जुमे का दिन आता है, जल्द से जल्द मस्जिद को आना चाहिए, जल्द से जल्द मस्जिद को आना चाहिए, बहुत सारे लोग लेट से आते। रमज़ान हो, शव्वाल हो, कोई भी महीना हो, उनकी आदत है पीछे रहने की, आखिर में आएंगे, आके जो है जल्दी नमाज पढ़ के भागेंगे, शैतान उनको रमज़ान में भी परेशान करता है, जल्दी भेजता नहीं मस्जिद को, क्या तभी एक काम लगाता, लगा के देर से आएंगे। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जुमे के दिन फरिश्ते दरवाजे पर बैठते, अल्लाह ताला फरिश्तों को भेजा दी, बैठते, कौन कौन आते, खतीब खुतबा शुरू करने से पहले उनका सब नाम लिखते लिखते लिखते, अजान हुई बंद दफ्तर, अब फरिश्ते भी खुतबा सुनते। क़यामत के दिन जाएंगे, जुमा नहीं पढ़े, नहीं अल्लाह पढ़ा, कहाँ है तुम्हारा नाम रजिस्टर में, तुम्हारा नाम नहीं। जितने जल्दी आएंगे उतना ज़्यादा सवाब, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो आदमी के जुमे के दिन पहले टाइम में आएगा, यूँ समझ लीजिए 12:50 है, ये 11:50 है, 12 से पहले आ गए, 12:15 को आ गए, कितना सवाब मिलेगा जी, एक ऊँट सदका करने का सवाब मिलेगा। ये ऊँट कितनी कीमत जी, कितनी कीमत है, 2.5 लाख रुपये, 3 लाख रुपये में ऊँट मिलता, तुमको तुम्हारे वास्ते देखो, हर जुमे को एक ऊँट अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी करके देने का सवाब मिलेगा जी। दूसरी घड़ी में आए 12:15 को, पहले लोग आए 40 आदमी आए जी, 40 ऊँट का सबको सवाब मिल गया। दूसरी घड़ी में 30 आदमी आए, उनको एक बैल काट कर सदका करने का सवाब मिलेगा। फिर उसका देख 15 मिनट के बाद और एक 40 आदमी आए, उनको एक बकरी काट के सवाब करने का, और उसके बाद 10 मिनट के बाद और कुछ लोग आए तो उनको एक मुर्गी सदका करने का सवाब, आखिरी घड़ी में आए एक अंडा सदका करने का सवाब। अब उसके बाद दफ्तर बंद, आपका कुछ भी हिसाब किताब नहीं। सोच कर देखो, तुम्हारा है क्या नाम दफ्तर में, नहीं है तुम्हारा नाम, क्यों तुम लेट से आए, जुम्मा तुमको नहीं मालूम क्या। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबे इकराम जाते ना मस्जिद को फजर की नमाज में, कितने लोग मस्जिद में ही रह जाते थे। कोई जुम्मे के दिन आता, समझो 11 बजे आया, पूरा मदीना खाली, क्या भाई जिहाद को गए क्या, नहीं जी, पूरे लोग मस्जिद में हैं, उतना ख्याल करते। अल्लाह के रसूल के सहाबा जो नेकी करने के सबसे आगे थे वो ख्याल करते,
हम लोगों का हिसाब उल्टा है, फिर भी अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखते हैं, ये बहुत बड़ी ख़राबी है। लिहाजा सारे मसाइल हैं रमज़ान के, इसके अलावा भी बहुत सारे मसाइल हैं वक्तन फ़वक्तन जिन्हें हम आप सुनते रहेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आने वाले रमज़ान को हमारे लिए खैर और बरकत का महीना बनाए, अल्लाह ताला उसकी इज्जत करने की और उसका हक अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हमको रोज़ा रखना आसान करे, तरावीह पढ़ना आसान करे और इसी तरह लैलतुल क़द्र पढ़ने के भी अल्लाह ताला तौफीक नसीब फरमाए। जो हमारे भाई पीछे हैं अल्लाह ताला उनको भी नेकी के कामों में आगे बढ़ने की तौफीक नसीब फरमाए, सबके नमाज रोज़ों को कबूल फरमाए। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु गफूरुर रहीम।